हेलो संग मैंने वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग आपास ब्लॉग रे आपण मन को समस्त स्वागत। तो आज ये पार्लेजी बिस्कुट टी मु मांकड़ मौसा को देखिली से मु निजे खाइबा आनी नथली मु मांकड़ मान बिस्कुट आनी दिए ये देखिए और तुम पार्लेजी बिस्कुट सब काढ़ीदेली ये देवा आईना मांकड़ मौसा तो ऊपर बस ना आसो केमती देखिए बेंच उपरे नाई ना तोड़ा दे दिए ये आसो से ये देखिए ये देखिए आसो देखिए आप माने माने मो आत्मा डाके जिते बड़े जहाँ माने मांकड़ हो कुकुर हो छेड़ी हो जहाँ भी हो समस्त खाइबा दिए मुझे डेली 10 टंकिया बिस्कुट गोटे नहीं से मांकड़ कारण माइंस आमर बहुत मांकड़ ए मांकड़ तो डेली आसे मो माने थाड़ी रू नहीं जाए देखिपे केते शीघ्र खाए कहारी को डरे नहीं विराट बड़ मांकड़ इना खाईकिना ऊपर को पड़ो ऊपर बसब तापर आउ थे खाई सारापर आउ थे डाकिले आउ थे आसब मान तार जिते देले से खाई बसी ये देखते रुह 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 मुझे देखा आपको टिके रू ये देख ये केमती देख ता पाटी देख बिस्कुट केमती देख पूरा गोटा बिस्कुट ये गालर माने ये पशु पक्षी उनको देखिले केते भल लगे पूरा आमर बजरंग बली अवतार मांकड़ देवता। सो आज ब्लॉग टी आपण मन केमती लगला वीडियो कमेंट माध्यम जनबे सब्सक्राइब करेंगे कमेंट माध्यम जनबे केमती लगे। जय हिंद।